हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू द चैनल। फ्रेंड्स, आंवले का सीज़न आ गया है, ठंड का मौसम है और आंवला इस यहाँ पे मार्केट में बहुत मिलने लगे हैं। तो क्यों ना हम आंवले को किसी भी तरह से कंज्यूम जरूर करें जिससे कि हमें बहुत सारे फ़ायदे मिले, क्योंकि ये विटामिन सी का सबसे अच्छा सोर्स होता है। और कुछ ऐसी रेसिपी हम बनाएं जिससे कि हम साल भर इसे स्टोर करके रखें और इसे अच्छे से यूज़ करें, इसका फ़ायदा उठाएं। इसके लिए आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ कैंडी, जो कि आंवले से हम बनाएंगे और इसमें हम ऐसी इंग्रेडिएंट्स यूज़ करेंगे जिसे आप खांसी सर्दी जुकाम से में बहुत फ़ायदा करेगा। तो चलिए फिर मैं बताती हूँ कैसे बनाना है। आप इसे बनाकर बच्चों को भी देंगे ना, बहुत ही पसंद से बच्चे खाएंगे, क्योंकि ये खाने में बहुत टेस्टी, बहुत चटपटी है। तो चलिए फिर वीडियो स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, इसके लिए मैं ले रही हूँ 250 ग्राम आंवला। आंवला आप इस तरह के देख कर ले। थोड़े बहुत दाग तो आंवले में होते हैं, बट आप ये देखिए कि वो सड़ा हुआ ना हो। बिल्कुल भी बहुत ही गंदी वाली जो सड़ी हुई रहती है ना, वैसी नहीं होनी चाहिए। ये मैं 250 ग्राम ले रही हूँ। इसे हम कुकर में ट्रांसफ़र करेंगे। हमें इसे पकाना है। इसके साथ में इसमें डाल दूँगी 1 कप पानी। 1 कप पानी डालने के बाद हम इसमें एक विशल लगाएंगे। ज़्यादा नहीं, बस लो टू मीडियम फ्लेम में आप फ्लेम रखें और फिर एक सीटी आने तक इसे पका लें। ये देखिए मैंने एक सीटी लगा ली है। ये बस जब कुकर थोड़ा सा खुलने लायक हो जाए तो आप इसे निकाल लें। ये देखिए फ्रेंड्स, अच्छे से हमारी ये जो आंवले हैं वो हमारे पक गए हैं। बस इतना पकाना है कि हम इसका बीज अलग कर सकें। ये देखिए अब इसे मैं निकाल लेती हूँ। ये जो पानी बच गया है ना, इसे आप बिल्कुल भी ना फेंकें, इसे हम आगे जाकर यूज़ करेंगे। तो चलिए अब हम इनका बीज निकाल लेते हैं। या आप एक-एक फाका इस तरह से खोलें और इनके बीज रिमूव कर दें। उसके बाद हम इन्हें जार में डालकर अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। फ्रेंड्स, आंवला ना हमें हर बार ज़रूर यूज़ करना चाहिए। जब ये ठंडी में बहुत मिलती है ना, आप इसे स्टोर करके ज़रूर रखें, या तो आप इसे सुखा कर रखिए या इसकी कैंडी या मुरब्बा कुछ भी बनाकर ज़रूर रखें। इसलिए मैं आज आपके लिए ये चटपटा सा कैंडी लेकर आई हूँ। इसे बच्चे भी बहुत मज़े से खाएँगे। ये देखिए इसमें मैं डाल दूँगी अदरक। अदरक मैं 2 टेबल स्पून ले रही हूँ। इसे मैंने कद्दूकस कर लिया है। आप चाहे तो ऐसे ही भी छोटे-छोटे पीसेस में काट कर इसमें डाल दें। इसकी जगह पे आप सोंठ पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं। ये क्योंकि इसकी तासीर भी गर्म होती है, तो ये आपको खांसी सर्दी जब होएगी ना, तो आपको ये गले में राहत पहुँचाएगी। उसके बाद मैं डाल दूँगी 1 टेबल स्पून सौंफ, 1 टीस्पून कुटी हुई काली मिर्च, 1 बड़ा चम्मच यानी कि टेबल स्पून जीरा पाउडर। आप खड़ा जीरा भी यहाँ पे डाल सकते हैं। फिर 1 टेबल स्पून मैं डाल रही हूँ काला नमक। नमक आप अपने अकॉर्डिंग थोड़ा कम ज़्यादा कर सकते हैं। इसमें हम सादा नमक बिल्कुल भी इस्तेमाल नहीं करेंगे। काला नमक डालने से इसका टेस्ट बहुत अच्छा हो जाता है। ये देखिए इसे मैं थोड़ा-सा पहले कोर्सली पीस लूँगी। उसके बाद ये जो हमने पानी बचा रखा था ना, वो हम इसमें डाल देंगे। ये देखिए मैंने इसे कोर्सली पीस लिया है। उसके बाद जो ये कुकर में पानी बचे हुए थे हमारे, उसे हम बिल्कुल भी फेंकेंगे नहीं। इसे भी आप इसमें डाल दें और फिर इसे अच्छे से पीस लें। इसका एक फ़ाइन पेस्ट बनाना है। फिर मैं इसमें डाल दूँगी 1 चम्मच अमचूर पाउडर। अमचूर पाउडर डालने से ना, ये जो आंवले में जो खट्टापन होता है ना, वो अमचूर पाउडर डालने से बैलेंस हो जाता है। क्योंकि अमचूर का खट्टा-खट्टा सा टेस्ट आता है, आंवले का भी टेस्ट होता है, तो इसका टेस्ट बहुत बढ़ जाता है, दुगना हो जाता है बिल्कुल। ये देखिए अब हम एक कढ़ाई लेंगे, उसमें हम 1 चम्मच घी डाल देंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, ये देसी घी है, घर का घी है। आप कोई भी घी का यूज़ कर सकते हैं। फिर आप जो हमने जो ये पेस्ट बना रखा था, इसे भी इसमें ट्रांसफ़र कर देंगे। ये देखिए उसके बाद आप इसे अच्छे से भून लें, क्योंकि हमने इसमें जो पानी डाला था ना, उसे अच्छे से भूनना है और उसे सुखाना है। इसे धीरे-धीरे चलाएँ, लो टू मीडियम फ्लेम रखें, बिल्कुल भी तेज़ ना करें फ्लेम को, वरना ये मसाले भी जल जाएँगे और ये भी चिपकने लग जाएगा। इसे ढककर अच्छे से इसे मसालों को पकने दें। फिर हम इसे बीच में स्टर करते जाएँगे, ताकि ये तले में लगे नहीं। फ्लेम बहुत तेज़ मत करिएगा। ये देखिए फ्रेंड्स, अब थोड़ा ये सूख गया है, अच्छे से मसाले हमारे थोड़े भुन गए हैं। अब मैं इसमें डाल दूँगी गुड़। मैं यहाँ खजूर गुड़ का यूज़ कर रही हूँ। आप कोई भी गुड़ ले लें और जितनी क्वांटिटी में आंवला है, उतना ही आप गुड़ भी लें। चीनी का मैं बिल्कुल भी यूज़ नहीं कर रही हूँ, क्योंकि गुड़ खाँसी सर्दी के लिए भी अच्छा होता है और इसमें बहुत सारा कैल्शियम भी होता है। आप गुड़ का ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ करें। ये देखिए, ये क्योंकि खजूर गुड़ मैं डाल रही हूँ ना, तो थोड़ा ब्लैक सा ये हो जाएगा। ये देखिए जैसे ही हमने गुड़ डाला,
ये थोड़ा और लिक्विडी फॉर्म में हो गया, तो हमें इसे थोड़ा सुखाना होगा। इसे बनाने में अराउंड 15 से 20 मिनट लगेगा। पेशेंसफुली आप इसे बनाएं, ये बहुत ही हेल्दी बनता है। उसके बाद मैं इसमें डाल दूँगी कश्मीरी लाल मिर्च, ये 1 चम्मच के अराउंड मैंने डाल दिया, क्योंकि थोड़ी चटपटी हम बना रहे हैं ना, थोड़ी तीखी, थोड़ी खट्टी, थोड़ी नमकीन, थोड़ी मीठी, बहुत टेस्टी बनेगी है। इसे आप बनाकर आराम से फ्रिज में 1 साल के लिए स्टोर करें। बाहर आप रखेंगे ना तो भी ये ख़राब नहीं होगी, बट आप फ्रिज में अगर आप रखेंगे तो 1 साल तक बिल्कुल रख सकते हैं। देखिए ये थोड़ी हमारी लिक्विडी सी हो गई है, तो इसे हमें गाढ़ा करने के लिए मैं यहाँ कॉर्नफ्लोर ले रही हूँ 1 चम्मच। उसमें हम थोड़ा-सा बिल्कुल पानी डालेंगे, उतना कि अच्छे से घुल जाए, अच्छे से इसे मिला लें ताकि सारे लम्स ख़त्म हो जाएँ इसके। और फिर आप इसे इसमें ऐड कर दें, इससे ये जल्दी गाढ़ा हो जाएगा, जमने के फॉर्म में आ जाएगा। देखिए इसे मिलाने के बाद आप इसे लगातार चलाते रहें। ये देखिए फ्रेंड्स, ये धीरे-धीरे ये जमना स्टार्ट हो गया है। ये आप उसके बाद मैं एंड में डाल दूँगी इसमें इलायची पाउडर। इसे आप टोटली स्किप भी कर सकते हैं। इलायची पाउडर डालने से इसका टेस्ट, इसकी जो अरोमा है वो बहुत अच्छी आने लग जाती है, इसलिए मैंने इसे डाला है। आप इसे चाहें तो स्किप कर दें। फिर मैं यहाँ पे बटर पेपर ले रही हूँ, उसको मैं घी से ग्रीस कर दूँगी। आप किसी प्लेट या थाली में को भी घी से अच्छे से ग्रीस कर लें, उस पे भी आप इसे डाल सकते हैं। ये जब ये थोड़ी-सी ठंडी हो जाए ना बनने के बाद, ये जब थोड़ी-सी ठंडी हो जाए फिर आप इसे इससे निकालें और इसमें ट्रांसफ़र कर दें। इसमें डालने के बाद हम इसे अच्छे से फैला लेंगे। जब ये अच्छे से ठंडी हो जाए ना, आप इसे छूकर देखिए, आपके हाथों में बिल्कुल भी लगेगा नहीं ये। उसके बाद मैं इसमें डाल दूँगी पाउडर शुगर, थोड़ा-सा इसमें हम स्प्रेड कर देंगे। शुगर को आप अच्छे से पीस लें, उसके बाद आप एक स्ट्रेनर या छन्नी की हेल्प से इसमें अच्छे से फैला दें। ये शुगर में कोट करने से क्या होगा ना कि इसकी जो शेल्फ लाइफ है वो बढ़ जाती है, और इसका टेस्ट भी बहुत अच्छा हो जाता है। ये देखिए, फिर मैं इस तरह के कटर यूज़ कर रही हूँ। इस तरह के कटर बहुत ही ईज़िली मार्केट में 100 रुपीज़ में बहुत सारे शेप्स के अराउंड 10 पीसेस के अराउंड आ जाते हैं ये, और 100 रुपीज़ में बहुत ईज़िली मिल जाता है। ऑनलाइन भी आप परचेज़ कर सकते हैं, मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगी। और ये आप इसमें अच्छे से घी से ग्रीस कर लें। अगर आपके पास ये ना हो ना, तो आप छोटी-सी किसी भी डब्बे का वो कैप यूज़ कर सकते हैं, उसका ढक्कन ले लें, उससे भी आप इसे कट कर सकते हैं। ये मैं इस तरह के शेप में इसलिए कट कर रही हूँ ना, क्योंकि बच्चे किसी भी शेप्स को देख के बहुत अट्रैक्ट होते हैं, तो बच्चे भी बहुत अच्छे से इसे खा लेंगे। ये स्टार है, ये फ्लावर्स हैं, इसे आप दिखाएँगे ना तो बच्चे भी बहुत पसंद से खाएँगे। ये देखिए फ्रेंड्स, इसे आप अच्छे से इस तरह से बिल्कुल बीच में डालकर इसे अच्छे से कट कर लें। पर इस बात का ध्यान रखिए, जब ये ठंडा हो जाए ना तभी आप इस तरह से इसे निकालें। ये देखिए, ये मैं इस तरह से फिर इसे साइड वाला पार्ट हटाकर इसे निकाल लूँगी। आंवला ही ऐसा है जिसमें सबसे ज़्यादा विटामिन सी होता है। इसे आप किसी भी फ़ॉर्म में यूज़ करें, इसके जो गुण हैं ना कभी नहीं कम होते। बालों के लिए हो, हेल्थ के लिए, स्किन के लिए, सब के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। ये देखिए कितने अच्छे सेब्स हमारे बनकर रेडी हो गए, और ये जो बचा हुआ पार्ट है ना, इसके अब छोटे-छोटे बॉल्स बना लें। ये मैंने अपने हाथों को घी से ग्रीस कर लिया, छोटे-छोटे बॉल्स हम बना लेंगे। इसके ऊपर भी हम वो पाउडर शुगर से इसे कोट कर देंगे। पाउडर शुगर से कोट, अगर आप डायबिटिक हैं तो आप इसे पाउडर शुगर से कोट ना करें, बस ऐसे ही यूज़ करें, क्योंकि गुड़ बहुत ज़्यादा नुकसान नहीं करता, चीनी थोड़ा नुकसान करती है। ये देखिए फ्रेंड्स, ये हमारे दोनों शेप्स रेडी हो गए। रोज़ आप एक कैंडी ज़रूर यूज़ करें, ये बहुत ही फ़ायदा पहुँचाएगा। तो आप इस ठंडी में आंवला लाएँ और इसका कैंडी बनाएँ और बच्चों को खिलाएँ, अपनी फैमिलीज़ को खिलाएँ। सो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी ये वीडियो थोड़ी भी हेल्पफुल लगी हो, अच्छी लगी हो, तो प्लीज़ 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 इसे सब लाइक शेयर करना ना भूलें, और अगर मेरे चैनल पे आप नए हैं तो सब्सक्राइब करना भी ना भूलें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू सो मच। बाय बाय एंड टेक केयर।